बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे सब व्यूअर्स? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। सॉरी, मेरी वीडियोस जो हैं एक थोड़ी सी डिले के बाद ये वीडियो मेरी आई है, वरना रोज़ मैं कोई ना कोई ज़रूर करती थी। और सबसे ज़्यादा थैंकफुल हूँ मैं, बुशरा सुल्ताना है एक व्यूअर, उन्होंने कमेंट किया कि आप क्यों नहीं वीडियो अपलोड कर रही। मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं सुबह उठी, मैंने आपका वो कमेंट पढ़ा अपनी वो चिकन फ्राइडे व्लॉग की वीडियो के नीचे, तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि मतलब आपको वेट है मेरी वीडियोस का। तो थैंक यू सो मच बुशरा सिस्टर, आपके इतने प्यार के लिए। तो मैं बस थोड़ी सी रूटीन में बिज़ी थी, काम में, इतना कुछ स्पेशल भी नहीं था जो मैं रिकॉर्ड कर सकती आपके लिए, बस वही सेम चीज़ें थी। और इसलिए आज की फिर ये वीडियो आपके लिए मैं डेडिकेट करती हूँ। आज मैं बना रही हूँ, ये नाश्ता है, तो हमने कल बनाया था चिकन और पालक, वो भी मैं रिकॉर्ड नहीं कर सकी आप लोगों के लिए, आई एम सॉरी। मैंने कहा क्योंकि वो बस ऐसे ही जल्दी में बनाया, तो मैंने वो फिर कैमरा वगैरह मैंने सेट नहीं किया। तो ये पालक और चिकन कल का पड़ा था, मैं उसका पराठा अभी बना रही हूँ। मैंने चिकन के छोटे छोटे रेशे किए हैं और पालक को पराठे के अंदर डाला है। छोटी छोटी गुलियाँ बना ली थी रोटी की मैंने, अंदर मक्खन लगा के। और उसके बाद फिर मैंने पालक और चिकन का मिक्सचर रखा और उसके ऊपर फिर दूसरा रोटी रखी छोटी सी बेल के। और फिर ये भी तवे पे हैं। जब एक साइड पक गई तो फिर मैंने दूसरी इस तरह से पकाई, सेम वही जिस तरह के मैं आलू का पराठा में की मैंने आपको बताई थी वीडियो में, जो मेथड उसका था। साथ में पी रही हूँ चाय। तो ये है मेरा ब्रेकफास्ट आज का। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा मेरा ब्रेकफास्ट, पालक और चिकन का। आप भी इसके फेवरेट है। तो आज सालन तो बनाया था हमने लोबिया, लेकिन अब वो मैंने नहीं बनाई वीडियोस की। आज मैं बना रही हूँ पकवान, इसके बोलते हैं, इसको कुछ लोग लड्डू बोलते हैं। तो ये मैं बना रही हूँ। और इसके लिए आपने मैदे के जो मिक्सचर है वो सेम है जो समोसों के लिए आप लेते हैं। आपने मैदा लेना है 2 कप। ये तकरीबन मेरा 3 कप के बराबर मैदा था, जिसमें मैंने हस्बे ज़ायका नमक डालना है आपने, मैंने इतना ज़्यादा नहीं डाला। और ऑयल आपने डालना है तकरीबन आधे कप के बराबर ऑयल, या पौने कप आप कर लें, थोड़ा सा ज़्यादा ही हो तो अच्छा रहता है। अच्छे आपके जो पकवान हैं, लड्डू हैं, वो फूलते हैं। और फिर उस तरह ही जिस तरह से समोसों का आप बनाते हैं आटा, जिस तरह उनकी डो बनाते हैं, उसी तरह से आपने इनको अच्छी तरह से गूंद लेना है। पहले मैंने सब चीज़ों को चम्मच से मिक्स किया था, सिर्फ नमक ऑयल डाला है मैंने और कुछ नहीं डाला। और अब मैं ये नीम गर्म पानी है, इसके साथ मैं हाथ से गूंद रही हूँ, आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा। तो इस तरह से आपने गूंदते जाना है जब तक कि अच्छी सी सॉफ्ट सी डो नहीं बन जाती। डो को आप इतना हार्ड नहीं करना, वरना आपके सख्त से समोसे बने, वो लड्डू बनेंगे। बस सॉफ्ट सी रहने देनी है। तो ये मेरा तकरीबन मैंने गूंद लिया है। अब मैं इसको दूसरे बाउल में निकाल लूँगी और दस्तरखान से इसको कवर करके रख दूँगी। थोड़ी देर के लिए पड़े रहेंगे, तकरीबन 2 से 3 घंटे तक मैंने इनको रखा था। फिर हम बाहर ग्रॉसरी करने थोड़ी सी चले गए थे। तो अब ये सूजी का मिक्सचर है, इसके अंदर सिर्फ आपने 3 से 4 चम्मच खाने के जो चम्मच हैं वो मैंने देसी घी डाला है। और तकरीबन 2 कप के करीब सूजी थी इसमें। अब इसको बिल्कुल हल्की आंच पे भूनते रहना है, आपने भूनते रहना है जब तक कि आपको क्रंची क्रंची सी सूजी ना लगे। तेज़ आपने बिल्कुल नहीं करनी। और आपने कॉन्स्टेंटली इसमें चम्मच भी हिलाते जाना है, क्योंकि ये बहुत बार बार लग रही थी, तो मैं बस इसको कॉन्स्टेंटली चम्मच हिला रही थी बार बार। हालांकि आंच भी इसकी बहुत स्लो थी। इसी तरह से आपने इसको मिक्स करते जाना है और जब तक इसका कलर ब्राउनिश सा नहीं हो जाता। शायद कैमरे के थ्रू आपको इतना इसका कलर की विजिबिलिटी इतनी ना हो जितनी कि मुझे थी। ब्राउन सा हो गया था जब मैंने इसके अंदर चीनी डाली। और चीनी भी आपने अपने जायके के मुताबिक डालनी है। तकरीबन ये 2 से 2.5 कप के करीब था सूजी का आटा, सेमोलिना जिसको बोलते हैं, रवा इंडियन बोलते हैं इसको। तो इस तरह से आपने करते जाना है, मिक्स करते जाना है, भूनते जाना है सूजी को। और जब भुन जाएगी उसमें मैं चीनी डालूंगी। आपने अपने जायके के मुताबिक चीनी डालनी है। मेरी तकरीबन जितनी सूजी थी उतनी ही चीनी थी, 2.5 कप से के करीब थी। तो आपने भी चख के आप 2 कप डालना। अगर आप कम खाते हैं 1.5 कप डालें, आप चखें कि आपको इतनी ही चाहिए, फिर थोड़ी सी आप डाल लें। इसी तरह से आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। और इसके बाद
उसके बाद फिर आपने डालने हैं नट्स वगैरह जो भी आप डालना चाहें। अब इसमें मैंने बादामों का पाउडर डाला था और मैंने काजू ये मैंने डाले हैं, ये भी मैं बादामों का डाला है पाउडर और साथ काजू को मैं छोटा छोटा पीसा। आप किशमिश डाल सकते हैं, वो मेरी फेवरेट है। बादाम को लंबा लंबा काट के जो भी नट्स आप डालना चाहें अपने जायके के मुताबिक डाल सकते हैं। हमारे घर में के जो अफराद हैं वो इतने शौक से नहीं खाते, इसलिए फिर मैंने नहीं डाला। तो अभी है बारी लड्डू बनाने की। तो अभी मैंने कढ़ाई में रखा है ऑयल, ये गर्म होता रहेगा। एक प्लेट में मैंने लिया है खुश्क मैदा, दूसरे बाउल जो 2 बाउल आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, एक में मैंने सूजी का मिक्सर लिया है और दूसरे में आटा। तो इसको बनाने का मेथड ये है कि आपने छोटी सी बिल्कुल आटे का पेड़ा लेना है, इसी तरह से आपने उसको बेल लेना है। फिर आपने अंदर सूजी का मिक्सर डालना है और फिर किनारों पे जो नीचे वाली साइड है उसके किनारों पे आपने पानी के साथ इस तरह से लगा देना है पानी, और फिर आपने हाथ से घुमा के इस तरह से घुमाते जाना है किनारों को। आई एम सॉरी आपको इतना विजिबल नहीं है, कैमरा थोड़ा सा मेरा दूर था, मैं इतनी अच्छी तरह से आपको नहीं दिखा सकी। आपने बस 2 उंगलियों की मदद से जो आटा है उसको ऊपर की तरफ इस तरह से घुमाते जाना है कि ट्विस्ट सा बन जाए। आप 1-2 दफ़ा बनाएंगे आपको खुद ही पता चल जाएगा। तो जब ऑयल अच्छी तरह से कड़ाता हुआ हो जाएगा, बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा, तब आपने उसमें लड्डू डालने हैं। तो मेरे तकरीबन बन चुके हैं माशाल्लाह से 15 से 20 के करीब बने थे। और अभी ये मेरे लास्ट 3 लड्डूज़ हैं जो मैंने आपको कहा कि मैं आपको दिखा दूं, क्योंकि पहले मैं नहीं रिकॉर्ड कर पाई, कैमरा नहीं था मेरे पास उस टाइम। तो अभी ये फिर बेल लिया मैंने, दूसरा आपको मेथड बता रही हूँ। फिर आपने इसके अंदर सूजी का मिक्सर डालना है, जितना भी आप डालना चाहें, ज़्यादा बढ़ना नहीं, वरना लड्डू फट भी सकता है आपका। और इतना ज़्यादा भी इतना मोटा बेलना नहीं आपने। किनारों पे फिर पानी या ऑयल लगाना है आपने, फिर किनारों को इस तरह से उंगली की मदद से दबा देना है और फिर ट्विस्ट बनाते जाना है आपने इसके किनारों पे। ऊपर की तरफ ट्विस्ट कर लें या नीचे की तरफ, जिस तरह से भी आप चाहें, तो ये लड्डू की शेप बन जाएगी। तो और फिर जो गर्म पानी है ये आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा ट्विस्ट से किस तरह। अगर आपको नहीं समझ आई तो मैं एक वीडियो बनाऊंगी किस तरह से ट्विस्ट देने हैं, तो फिर आपको अच्छी तरह कैमरे को क्लोज करके आपको फिर समझ आ जाएगी। तो ये हल्की आंच आपको नज़र आ रही होगी, इतनी तेज़ आंच नहीं है, हल्की सी आंच है, ताकि अंदर से अगर मैंने आटा पेड़ा मोटा लिया है तो अंदर से भी पक जाए। तो ये हल्की आंच में ही पक रहा है। ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म है और आपने इसकी साइड्स बदलनी है थोड़ी देर बाद। और ये माशाल्लाह से मेरे सारे लड्डू फूल गए थे, बहुत अच्छे रहे थे। और आपने हल्का सुनहरी जब रंग हो जाना है तब आपने इनको निकाल लेना है साथ प्लेट में या ट्रे में, जो भी चीज़ आपने रखी है उस पर। तो बहुत इजी हैं, बहुत मज़े के भी बनते हैं, चाय के साथ तो इनका बहुत मज़ा आता है। और यहाँ पर तो अभी मौसम ठंडा ही है और यहाँ पर इस तरह की चीज़ें फिर खाने का अपना ही कुछ मज़ा होता है। तो ये एक थोड़ा सा डिफरेंट चीज़ हो जाती है। और तकरीबन आधे से 1 घंटे पौने घंटे के दरमियान में ये सारे बन गए थे लड्डू, जल्दी जल्दी से। बस एक दफ़ा ऑयल गर्म हो और साथ फ्राई करते जाएं आप। और मैं बनाती रही थी और जो मेरी मदर इन लॉ हैं वो इनको फ्राई करके वो निकालती रही थी। तो बड़ी जल्दी से दोनों ने हमने मिल के बना लिए थे ये लड्डू और कोई टाइम ही नहीं लगा। बस वही जो थोड़ा सा सूजी में और आटे गूंदने में लगता है, बस वही है। बाकी तो आप बेलते जाओ और बनाते जाओ, उसमें कोई टाइम नहीं इतना लगता। तो ये आप ज़रूर ट्राई करना, एक न्यू रेसिपी हो जाएगी। जो लोग मीठे के शौकीन हैं उनके लिए ये डिफरेंट चीज़ होगी। मेरा एक्चुअली प्लान था समोसे बनाने का, लेकिन फिर मैंने कहा कि ये थोड़ी सी डिफरेंट है, ये बनाऊंगी। समोसे की भी इंशाल्लाह मैं आपको जल्द ही वीडियो अपलोड करूंगी। तो ये इनका कलर हो गया है जो मुझे रिक्वायर्ड था और इनको फिर ये मैं निकाल रही हूँ। तो यही थी मेरी आज की वीडियो। आज का थोड़ी सी ये 2-3 चीज़ें जो मैंने की आपको मैंने दिखाई। कुछ नहीं रिकॉर्ड कर पाई, कुछ कर पाई, सब कुछ नहीं मुमकिन होता आप लोगों के लिए रिकॉर्ड करने के लिए। लेकिन ये चूँकि जो चीज़ न्यू हो वो मैं ज़रूर कोशिश होती है कि मैं आपको बताऊं। तो ये थे मेरे सारे आज के लड्डू और कंप्लीट हो गए। अब मैं हो गई इनसे फ्री। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये अच्छे लग रहे होंगे और जो मीठे के शौकीन हैं आप उनके लिए ज़रूर बना के देना, बहुत ईजी से है। मेरे चैनल को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में आप ज़रूर बताना। और थैंक यू बुशरा सुल्ताना सिस्टर, आप मेरी वीडियोस देखने के लिए और वेट करने के लिए। मुझे आप सबके कमेंट्स का बहुत इंतज़ार है। अल्लाह हाफिज़।